क्या आप जानते हैं कि आपकी सेहत का हर छोटा बड़ा मसला सिर्फ 3 दोषों पर आधारित है? वात, पित्त और कफ। ये 3 जड़ें हैं जिनसे हमारी सेहत की कहानी शुरू होती है। आइए इसे गहराई से समझते हैं। वात दोष का असंतुलन 80 से अधिक बीमारियों का कारण बनता है, जैसे गठिया और जोड़ों का दर्द, नसों की कमजोरी और झुनझुनी, अनिद्रा और चक्कर आना, कब्ज और गैस की समस्या, मानसिक तनाव और घबराहट, मांसपेशियों में खिंचाव, कान में घंटी बजना और त्वचा का सूखापन। पित्त दोष हमारे शरीर की गर्मी और पाचन को नियंत्रित करता है। असंतुलन के कारण होती हैं 40 बीमारियां, जैसे अम्लता और सीने में जलन, बालों का झड़ना और सफेदी। लीवर की समस्याएं, अधिक गुस्सा और चिड़चिड़ापन, भूख का असंतुलन, आंखों में जलन और अल्सर जैसी गंभीर समस्याएं। कफ दोष हमारे शरीर के बलगम और ऊर्जा को संतुलित करता है। असंतुलन से होती हैं 28 बीमारियां, जैसे बार बार सर्दी और खांसी, दमा और सांस की समस्या, वजन का बढ़ना, थकान और सुस्ती, साइनस और नाक बंद होना, पाचन में भारीपन और गले में बलगम जमना। 148 बीमारियां, एक समाधान, सुडॉल नेचुरोपैथी। यहाँ हम वात, पित्त और कफ को संतुलित करने के लिए प्राकृतिक इलाज, योग और जीवन शैली सुधार का एक अनूठा अनुभव देते हैं। सुडॉल नेचुरोपैथी, आपके स्वास्थ्य का संपूर्ण समाधान। हमसे जुड़ें और प्राकृतिक जीवन शैली अपनाएं।